ये है सीपीयू फ़ैन। अगर आप सोल्डरिंग करते हैं तो ये एक्चुअल में ये जो देख रहे हैं आप, ये जो स्मोक आप देख रहे हैं, स्मोक ये पूरी तरह से अपनी तरफ खींच रहा है, यानी कि जो सोल्डरिंग मैन होगा उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये आसानी से इस स्मोक को अपनी तरफ खींच रहा है। तो इसे आप घर पर ही आसानी से बना सकते हैं। इसके अंदर ये सीपीयू फ़ैन प्लस ये अडेप्टर 12 वोल्ट जो इसे प्रोवाइड करा रहा है। आप चाहे तो एसी सीपीयू फ़ैन भी ले सकते हैं। तो देख रहे हैं इसकी एक्यूरेसी किस तरह से ये सोल्डरिंग को अपनी तरफ खींच रहा है, यानी कि आपके अंदर जाने से बचा सकता है। थैंक यू।